वालेकुम गाइस वेलकम टू रॉक गार्डन तो आज हम रॉक गार्डन को एक्सप्लोर करेंगे चलिए आ जाइए तो गाइस जब आप रॉक गार्डन का नाम सुनेंगे आपको लगेगा प्लांट्स होंगे हर जगह और वहाँ पे छोटे छोटे रॉक्स पड़े होंगे लेकिन ये फुल ऑपोजिट है यहाँ पे थोड़े से प्लांट्स और फुल लाइक फुल हर जगह ही आपको रॉक ही रॉक मिलेंगे तो गाइस यहाँ के जो पत्थर हैं उनकी शेप्स कुछ एनिमल्स कुछ चीजों जैसी लगती है और ये जो पत्थर है ना ये सब ये इरोजन ये ना वाटर और विंड की वजह से इरोड होके ना ये इस तरह के हो गए तो ये तो बहुत पुरानी बात है बहुत पुराने के बने हुए हैं ये तो तो आप मेरी वीडियो के साथ ना जुड़े रहिए गए इस पूरे रॉक गार्डन की लेंथ सिक्स किलोमीटर है बहुत ज्यादा है सकते सकते हैं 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 बहुत बहुत अलग अलग तरीके के बहुत सारे रॉक्स पे पे देख, देख मैंने आपको अभी पहले बताया भी था चालीस मिलियन साल से पुराने ही है पत्थर उससे भी ज्यादा साल पुराने हो सकते जैसे ही आप यहाँ रॉक गार्डन में आएंगे आपको देख आप देखेंगे कुछ मरे हुए जानवर कोई प्लांट्स कोई यूमेन कोई इंसान के फेस की कोई किसकी बनी हुई है और कुछ अलग ये मखलूक़ात की शक्ल या बॉडी बनी हुई है आप देख सकते हैं ये देखें अब कभी कैसे कभी ये लग रहा है कि कैमल है कभी स्नैक लग रहा है करीब से जाके इसके फेस कैमल जैसे अजीब सा है ना ये इस तरह की यही तो रॉक गार्डन की है रॉक गार्डन की खसूसियात है इसलिए तो ये बहुत फेमस है ये जगह ओमान के पे के फिर रहा कभी, कहीं पत्थर पे रहा लेकिन मैं यहाँ पे, पे एक चिपकली, होती है। मुझे चिपकली से बहुत डर लगता मुझे बहुत बुरी लगती है, है तो, तो रिकॉर्ड नहीं करता मेरे बा... मैं बाबा को दे देता हूँ वो इतना करीब जाके बनाते हैं मुझे तो फुल डर लगा हुआ था मैं तो वहां से जगह से भाग गया था इतना दूर खड़ा होकर देख रहा था मैं मुझे बहुत ज्यादा डर लगता पिछली दफा हमारे थे हमने एक पत्नी एक और शायद चिपली देखी थी तो वो तो मैं डर उससे भी भाग गया था इस बार मैं तो उस पर फुल करीब था उसे टच भी करने लगा था लेकिन फिर मैंने ओर देख, से देखा तो वो छिपकली थी इसके अंदर मैं एक टाइम लगा देता हूँ आप उसको एंजॉय कीजिए सनसेट बहुत अच्छा हो रहा है और यहाँ पे देख सकते हैं जो लगी हुई हैं ये खैर असल में टॉर्चेज नहीं है जिसमें आग लगी हुई है असल में इलेक्ट्रिक है तो इसके अंदर दिखाने के लिए मतलब थोड़ी थीम देने के लिए क्लासिक के ना यहाँ पे इस तरह का डिज़ाइन दिया गया वैसे ये है इलेक्ट्रिक ये आग इन पर नहीं लगती जैसे वो पुराने ज़माने में थी तो गाय वैसे हम लोग इस टाइम इसलिए जा रहे थे क्योंकि ना रात को और ज़्यादा टाइम अब यहाँ पर रहेंगे ना तो मखलूक जो होती हैं मतलब बिच्छू सांप वगैरह आ के काट लेना हमें फिर फिर वो आगे बहुत बड़ा मसला हो जाता है तो इसलिए फिर इस पार्ट को मैं इधर ही एंड कर रहा हूँ नेक्स्ट पार्ट में ने मैं जब यहाँ पे एक्सप्लोर करूँगा उसके बाद फिर मैं आपको उसके साथ भी अपडेट करता रहूँगा तो आज के लिए आज के ब्लॉग के लिए इतना ही मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब लाइक शेयर कीजिए मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में मिलूँगा तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़